जी दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त एक ट्रैक्टर है यार। ये देखें इसके टायर्स, क्या बात है, कमाल का बढ़िया ट्रैक्टर है। ये देखिए यहाँ पर ड्राइवर बैठ के इसको ड्राइव करता है, और ये धुआं निकालने वाली चिमनी, और ये इसके शॉक्स, और ये इसके बड़े बड़े पावरफुल टायर्स, हॉट व्हील्स हैं इसके। और यहाँ पर इसका इंजन दिया हुआ है। क्या कमाल का ट्रैक्टर है ये। और इसका नाम तो देखें यार, फार्म कार। ज़बरदस्त स्पीड स्पीड भी है यार इसकी। ये फ्रंट से देखें क्या लुक है। अब इसको देखते हैं ये चलेगा। ओह, ये तो चलता है यार। इसको हम चला के चेक करते हैं। ये आई थिंक इस तरह रोल करके, ये चलता है चलता है। अच्छी पावर है इसकी। ये देखें क्या बात है। आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो आपने इसको लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करना है। बाय बाय।